IB County Sector 75 construction is full swing. This one is Tower C2, 13 फ्लोर तक काम हो चुका है। C1 का 10 फ्लोर तक काम हो चुका है। C2 का 10 फ्लोर तक काम हो चुका है। B1 का 3rd फ्लोर पे काम चल रहा है। A टावर का भी बेसमेंट में काम स्टार्ट हुआ है।